स्टैंडर्ड ट्रैक्टर जो करे आपका काम ज्यादा, जल्दी और बेहतर। आकर्षक लुक में जबरदस्त पावर वाले इंजन के साथ शानदार माइलेज, फ्यूल कंजम्पशन लो, खेती के कामों में कठिन से कठिन परिस्थितियों में विभिन्न प्रयोगों में आपका हमेशा साथ देता है स्टैंडर्ड ट्रैक्टर। इसलिए खेती का बादशाह कहलाता है स्टैंडर्ड ट्रैक्टर। ये भारी से भारी खेती उपकरणों को खींचने की क्षमता रखता है, जैसे रोटावेटर, कल्टीवेटर, हैरो, हैवी टिलर आदि। हर फील्ड में चलने की क्षमता रखता है। यही इसकी खासियत है, यही इसकी पहचान है। ट्रैक्टर चालक ज्यादा देर तक काम कर सके, इसलिए इसमें बड़े अच्छे फीचर लगाए गए हैं। पावर स्टीयरिंग, 12 फॉरवर्ड और 10 रिवर्स गियर के साथ, साइड शिफ्ट गियर लीवर के साथ। इससे गियर आसानी से और जल्दी बदला जा सकता है। चालक के आराम को ध्यान में रखते हुए ड्राइवर की सीट को बेहतरीन तरीके से डिजाइन किया गया है। Heavy duty from Dachser, oil immersed brake system, LED daytime running lights and सर्वश्रेष्ठ PTO पावर, जिसमें उच्च उत्पादकता देने वाले उपकरण जैसे रोटावेटर, पैडी चॉपर, जनरेटर आदि में बेहतरीन परफॉर्मेंस देने की क्षमता रखता है, बिना किसी परेशानी के रख रखाव और कम से कम संचालन खर्च। हर किसान की पहली पसंद स्टैंडर्ड ट्रैक्टर।